अगर अर्थ एक सेकंड के लिए रुक जाए तो अर्थ अभी लगभग 1670 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से घूम रही है। अगर अर्थ अचानक रुक जाए तो बिल्डिंग्स, ओशंस, कार्स और इंसान उसी स्पीड से आगे फेंके जाएंगे। हजारों किलोमीटर प्रति घंटे की हवाएं चलेंगी और मैसिव सुनामीज पूरी सिटीज को डिस्ट्रॉय कर सकती हैं। लेकिन सबसे स्कैरी बात, साइंस कभी-कभी हॉरर मूवी से भी ज्यादा डेंजरस लगती है। ऐसे माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करो। एक सेकंड बाद अर्थ फिर घूमने लगेगी।